सब्सक्राइब कीजिए हेल्थ रैंक चैनल को और बेल आइकन को दबाएं हेल्थ टॉपिक्स एंड मेडिकल रिलेटेड वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश पटेल। आप देख रहे हैं हेल्थ रैंक चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ अडुल्सा जो कफ सिरप आती है आयुर्वेदिक के अंदर, खास डॉक्टर भी इसको प्रिस्क्राइब करते हैं और इस पर ट्रस्ट भी सभी रखते हैं क्योंकि आयुर्वेदिक के इसकी कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होती है। साथ में दोस्तों ये पूरे परिवार के लिए होती है, छोटे बड़े सभी को ये काम करती है। तो इसके बारे में पूरी जानकारी दोस्तों इसी वीडियो में मिलेगी। कौन से कंटेंट के साथ बनाई जाती है और ये कैसे काम करती है और इसका डोज क्या हो सकता है, साइड इफेक्ट्स क्या हो सकती है, पूरी जानकारी इसी वीडियो में मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं सपट कंपनी की। तो सपट जो कंपनी है जो काफ़ी पुरानी, सिंस 1897 से ये हमारे भारत में चल रही है। इसकी बहुत सी प्रोडक्ट्स है। सपट लोशन भी है जो खुजली के लिए खास करके दिया जाता है, उसकी मेरी वीडियो भी अलग से मैंने बनाई है, उसकी वो भी आप देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में ये आयुसास करके जो अडुल्सा कफ सिरप है, जिसके अंदर इंग्रेडिएंट्स की अगर बात कर दिया ना, अडुल्सा, तुलसी, कंतकारी, हल्दी यानी यष्टुमधि, यानी कि 5 ये आयुर्वेदिक का इंग्रेडिएंट्स के साथ बनाई जाती है। और इसकी प्रॉपर्टीज़ की अगर बात करें दोस्तों तो अडुल्सा और जो कंतकारी है, ये दोनों प्रकार का जो कफ जो फेफड़ों में जमा हो जाता है, वो चाहे गीला हो या फिर ड्राई कफ हो, तो दोनों को रिलीव करता है, यानी कि उसको दूर करता है कफ को अंदर। दोनों ये इंग्रेडिएंट्स उसके साथ में, यहाँ पर हल्दी जो है, हल्दी और यष्टुमधि दोस्तों एक प्रकार का जो गले में खराश होती है, जो बार बार खांसने की हमको इच्छा होती है गले में जो कफ के कारण, तो शॉर्ट थ्रोट जिसे कहते हैं उसको भी ये ठीक करता है। उसके बाद में तुलसी है, तो एक प्रकार का ये तुलसी तो काफ़ी एंटीबैक्टीरियल या फिर इम्यून सिस्टम को आपको ठीक करने के लिए भी यूज़ होता है। तो तुलसी के बहुत से गुण होते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है, यानी कि ये त्रिगुणी, यानी कि 3 प्रकार की एक्शन यहाँ पर इसको सिरप से मिलती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आयुर्वेदिक फॉर्मूला है, फास्ट रिलीफ एंड फॉर वेट एंड ड्राई कफ, यानी कि दोनों 2 प्रकार के जो कफ होते हैं उसके अंदर ये काम करते हैं। यहाँ पर भी आप उसको पढ़ सकते हैं। देखो, अडुल्सा रिलीफ कफ, तुलसी एंटी कफ और दोनों इम्यूनिटी के लिए भी होता है। कंटकारी यहाँ पर एक्सपेक्टोरेंट, यानी कि जो खराश होती है गले में, उसके अंदर भी काम करता है। हल्दी भी एंटी कफ के लिए, यष्टुमधि शॉर्ट थ्रोट रिलीफ के लिए। इस प्रकार से दोस्तों इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स है सब आयुर्वेदिक है। इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, साइड इफेक्ट्स कुछ नहीं होगी, ये नेचुरल है जो हम घर पर भी इसको इस्तेमाल करते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इसका डोजेज क्या हो सकता है। तो दोस्तों ये मैंने बताया इस प्रकार से पूरे परिवार के लिए, चाहे बच्चे हो या बड़े हो, सबको ये पिला सकते हैं कभी भी प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं चिल्ड्रन को आप 5 ml दिन के अंदर 2 से 4 बार पिला सकते हैं, यानी कि 2 टाइम पिलाओ, 3 टाइम पिलाओ, 4 टाइम भी इसको पिला सकते हैं। 5 ml बच्चे को पिलाना है और जो बड़े हैं उसके लिए 10 ml, यानी कि 5 से 10 ml आप इसको दिन में 4 बार पिला सकते हैं। और इसको खास ध्यान रखना है, इसको जब भी यूज़ करें तब सेक्वेल बिफोर यूज़, यानी कि पूरी हिलाकर इसको पिलाना है और ठंडे और ड्राई प्लेस में रखना है, बच्चों से दूर रखना है। कुछ इसके अंदर ऐसी सावधानी दी गई। अब बात करते हैं इसकी MRP। तो दोस्तों देख सकते हैं 65 रुपये में आपको बाजार से मेडिकल स्टोर पर आराम से मिल जाएगी। ये आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन है, इसके अंदर कोई प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इसके अंदर अभी स्कीम दी गई है, इसके साथ में 5 आयुसास कफ ड्रॉप इसके अंदर इंसर्ट दिए गए, यानी कि जो हम देखते हैं खुलकर जो कफ, यानी कि एक प्रकार की जो टेबलेट होती है, ये जो कफ की राहत के लिए बनाएगी। ये तो कंपनी एक प्रकार का अपनी प्रमोट करने के लिए 5 इसके अंदर फ्री देती है। ये भी आपको जो कफ के अंदर राहत दे सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा है, इसके अंदर ये स्कीम की दी गई है। आप देख सकते हैं बोतल काफ़ी अट्रैक्टिव पैक में प्लास्टिक बोतल में बनाई जाती है। ये 100 ml की बोतल है जो आपको मैंने बताया इस प्रकार से 65 रुपये में आपको बाजार से मिल सकती है। और ये काफ़ी अच्छी आयुर्वेदिक है, इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा, अगर ऐसी आपको प्रॉब्लम होती है घर पर किसी भी बच्चे या बड़े को, किसी को भी, तो इसको ट्राई जरूर कीजिए। एलोपैथिक लेने से बेटर है इसको लेना, क्योंकि इसकी कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होगी। और दूसरी बात, यहाँ पर इसके नॉन अल्कोहलिक है, किसी भी प्रकार का इसके अंदर अल्कोहल मिलाया नहीं गया है। और साथ में इसको लेने से आपको किसी भी प्रकार का सेडेशन नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर ऐसी कोई दवाई नहीं है जिनसे आपको सेडेशन हो सकता है। ज़्यादातर देखा है दोस्तों एलोपैथिक जो भी ड्रग होती है, यानी कि जो भी कफ सिरप होती है, उसके अंदर कुछ ऐसे कंटेन होते हैं जो एंटी हिस्टामिनिक होते हैं, जो आपको सेडेशन करते हैं, यानी कि आपको नींद आती है इसी प्रकार की। लेकिन इसके अंदर आपको ऐसे कुछ नहीं होने वाला है, इसलिए काफ़ी अच्छी है। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको आयुसास करके, अडुल्सा करके जो सपट की जो कफ सिरप आती है उसके बारे में पूरी जानकारी दी है। दोस्तों वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो दोस्तों आपको अगर ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो के नीचे दिए गए थंब बटन पर क्लिक करके इसे लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को जरूर शेयर करें किसी भी एक व्हाट्सएप ग्रुप पर। इसे आप शेयर कर सकते हैं ताकि आपके रिलेटिव या आपके दोस्त इस वीडियो को देखकर कुछ जान सके, कुछ सीख सके
और हमारे चैनल के साथ बने रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे कभी मिस न हो सके। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए।